टू माई चैनल। आज हम बना रहे हैं नमक पारे की रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने इसमें लिया है 2 कप मैदा लिया है। ठीक है, हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें एक चम्मच से 1 चम्मच मैंने इसमें डाल दिया जीरा। अब मैं इसको मिक्स कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे घी। अब हम इसमें डालेंगे घी 3 चम्मच अप्रॉक्सीमेट। और इसके बाद अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लेना। इसको हमने अच्छी तरह गूंद लेना है, जिस तरह हम नॉर्मल अपना आटा गूंदते हैं उसी तरह से 5 मिनट तक अच्छी तरह इसको गूंदें। ठीक है, देखिए ये हमारा आटा गूंद गया। ठीक है, देखिए ना ज़्यादा नरम है और ना ज़्यादा टाइट है। ठीक है, अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। ठीक है, और उसके बाद हम आपको नमक पारा बनाना है। ये मैंने पेड़ा ले लिया इसको हम बेलेंगे। ना ज़्यादा पतला करना है आपने, ना ज़्यादा मोटा, मुनासिब रखना है। फोन बंद हो गया। ये हमने बेल लिया, अब हम इसको शेप देंगे। इसको टेढ़ा कर लें। ऐसे करके ये हमने काट लिया। अब हम एक प्लेट लेंगे और इसमें निकाल देंगे। ये मैं अब इसको प्लेट में शिफ्ट करते जाऊंगी, शिफ्ट कर दूंगी सबको। अलग अलग करके इनको हम रख देंगे। ठीक है, हिला के और फिर इसको फ्राई करेंगे। ठीक है, शेप्स कितनी अच्छी बनी। ऑयल रखते हैं गर्म होने के लिए। अच्छा, इसको आपने बहुत मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना, क्योंकि अगर आप हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये पूरियों की तरह जो है नरम हो जाएंगे। हमने नरम नहीं करना, इसलिए आपने इसको मीडियम फ्लेम पे कर रख के और उसके बाद फ्राई करने रखना है। देखिए मेरा ऑयल हो गया, अब मैं ये डालती जाऊँगी।
बाकी भी फ्राई करके जी। ये देखें, ये पे हमारी नमक पारे जो हैं वो पूरे हो गए हैं। ये फ्राई कर दिए हैं, देखें कितनी खूबसूरत शक्ल लग रही है, कितने क्रिस्पी बने हैं, ठीक है, कितने क्रिस्पी। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे पेज को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।